हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ केरी गूंदे की सब्जी। इसके लिए मैंने गर्म पानी में हल्दी पाउडर व साफ किए हुए गूंदे डाले और उबलने के लिए रख दिए। हम देखेंगे कि हमारे गूंदे उबल के तैयार हो गए। साइड में हमने ये केरी काट ली और उबली हुई मेथी दाना ले लिया। पैन में डालेंगे ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें जीरा, राई, सौंफ व हींग डालेंगे और बारीक कटी हुई केरी व उबली हुई मेथी दाना डाल के इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर व नमक, और अच्छे से मिक्स करके 1 कटोरी पानी डाल देंगे। अब इसे पकने दे, तेल छोड़ दे, तब उबले हुए गूंदे डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तैयार है हमारी केरी गूंदे की सब्जी। कमेंट करके बताना रेसिपी कैसी लगी।